राजस्थान जहाँ की मिट्टी में हर किसान की अपनी कहानी लिखी है। इसी मिट्टी में पला बढ़ा था एक नौजवान जिसका नाम था बलवान। बलवान बाकी नौजवानों से थोड़ा अलग था। कॉलेज की डिग्रियां उसे शहरों की चकाचौंध में नहीं खींच पाईं, क्योंकि उसके दिल में गांव की पगडंडियां और खेतों की दरारें बसी हुई थीं। वह अक्सर देखता था कि कैसे अच्छी फसल के बावजूद किसान महाजनों के कर्ज तले दबे रहते हैं, कैसे सरकारी वादे सिर्फ कागजों तक सिमट कर रह जाते हैं। एक बार गांव में सूखा पड़ा, फसलें सूख गईं, पर बैंक का नोटिस दरवाजे पर आ धमका। एक बुजुर्ग किसान, रामलाल काका, जो अपना सब कुछ दांव पर लगाकर खेती करते थे, सदमे में आ गए। सरकार से कोई मदद नहीं मिली। यह घटना बलवान के दिल में एक चिंगारी की तरह सुलग गई। बलवान ने ठान लिया कि अब खामोश नहीं बैठना है। उसने गांव-गांव जाकर किसानों को इकट्ठा करना शुरू किया। उसकी आवाज में एक अजीब सा जादू था। वह गुस्सा था, वह दर्द था और वह उम्मीद थी। जब वह बोलता तो लगता जैसे सदियों का दबा हुआ दर्द जुबान पा गया हो। जल्द ही बलवान की यह बुलंद आवाज गांव की चौपालों से निकलकर तहसील मुख्यालय तक पहुंच गई। किसानों के आंदोलन में बलवान सबसे आगे रहने लगा। उसने किसानों को बताया कि उनकी ताकत उनकी संख्या में है, उनके एक साथ खड़े होने में है। सरकार ने कई बार उसे दबाने की कोशिश की, प्रलोभन दिए, डराया, धमकाया, लेकिन बलवान डिगा नहीं। उसने विधानसभा में प्रवेश किया, जहां नीतियां बनती थीं। अब उसकी आवाज सिर्फ कुछ गांवों की नहीं, बल्कि पूरे क्षेत्र के किसानों की गूंज थी। विधानसभा के शांत और अनुशासित माहौल में बलवान का जोशीला भाषण एक तूफान की तरह आता। जब वह कहता, हजूर, ये आंकड़े सिर्फ संख्याएं नहीं हैं, ये हमारे अन्नदाताओं के परिवार है, इनकी रोटी है, तो सत्ता पक्ष भी एक पल के लिए मौन हो जाता। बलवान पूनिया आज भी एक विधायक से कहीं ज्यादा एक प्रतीक है, उस किसान का प्रतीक जो सिर झुकाना नहीं जानता, जो अपने हक के लिए लड़ना जानता है। उनकी कहानी बताती है कि जब इरादे मजबूत हों तो एक अकेला इंसान भी लाखों किसानों की बुलंद आवाज बन सकता है। वह सिर्फ एक नेता नहीं, बल्कि हर उस किसान की उम्मीद है जिसका हल उसकी तकदीर लिख